रहे हो बजिस पालने के बारे में, चाहते हो बजिस की न्यू कॉलोनी सेटअप करना, लेकिन आपको नहीं पता कैसे स्टार्टिंग करना है, बर्ड्स कहाँ से और कैसे लेना है। तो आज मैं आपको कुछ टिप देने वाला हूँ जो आपको न्यू कॉलोनी बनाते टाइम ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले बात करते हैं सही जगह की। कॉलोनी बनाने से पहले आपको सही जगह को चुनना होगा, एक ऐसी जगह जहाँ पर कोई आता जाता ना हो और बर्ड्स को कोई डिस्टर्बेंस ना हो, क्योंकि डिस्टर्ब होने से बर्ड ब्रीड नहीं करता। अब बात करते हैं कॉलोनी का साइज क्या होना चाहिए। अगर आप 50 पेयर रखने का सोच रहे हो तो साइज कम से कम 7 फीट हाइट, 8 फीट लंबाई और 4 फीट गहराई होनी चाहिए।